شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد الله سبحانه الله تبارک و تعالی ہم سب کی نیکیوں کو قبول فرمائے آمین اور بڑی سعادت مندی کی بات ہے کہ آج ہم نے قرآن مجید مکمل کر لیا ہے اور اس موقع پر اس مسجد میں اللہ کا شکر ہے کہ ایسی کوئی بدعت نہیں ہوتی ہے ویسے دوسری بہت ساری جگہ ہیں جہاں نماز ہی کے اندر سورہ ناس ختم کرنے کے بعد 40 منٹ دعا ہو نماز ہی کے اندر اجتماعی دعا جو بدعت ہے اس کا مطلب ایک ہوا کہ اچھا کام کر کے پھر بدعت کر تو سارا کام کرا کرایا سب مٹی میں مل جاتا ہے آدمی کو پرہیز کرنا چاہیے ایسی بدعت سے بچنا چاہیے تو قرآن اللہ تعالیٰ کا کلام ہے اور جس کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لیا ہے ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم نے قرآن مجید کو تراویح میں سنا تو قرآن اس کے دو مقصود ہوتے ہیں ایک آپ قرآن پڑھیں اور اس کی تلاوت کریں دوسرا ایک اہم جو چیز ہوتی ہے اس کی آیات پر عمل کریں یہ دونوں چیزیں ضروری ہیں صرف ہم پڑھیں تبرک کے لیے اور اچھی قرآن سے قرآن کو سنیں اور اس کے مطابق عمل نہ کریں تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ اَمْ عَلَىٰ قُلُوبٍ اَخْفَابُهَا کیا یہ لوگ قرآن پر غور و فکر نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں تو قرآن میں دو چیزیں مطلوب ہوتی ہیں یہ قرآن کی تلاوت اس کا سننا اور سنانا جو ہم نے کیا ماشاءاللہ رمضان جیسے شروع ہوا سورہ بقرہ سے ہم نے شروع کیا سارا قرآن سنا کیسی کیسی آیتیں ہمارے سامنے گزریں کیسے کیسے آیتیں آئیں تو کل ایک آیت میں پڑھ رہا تھا سورہ ابراہیم کی آیت آیت نمبر 12 یا 13 جس میں اللہ تعالیٰ نے ہی کہا کہ مکے کے لوگ یا مشرک انبیاء سے کہتے ہیں اگر آپ ہماری بات نہیں مانیں گے اگر آپ ہمارے راستے پر نہیں چلیں گے لَنُخْرِجَنَّكُمْ ہم تمہیں اپنے ملک سے نکال دیں گے لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا اگر تم ہماری ملت میں آ جاتے ہو جیسے لوگوں نے کہا گھر واپسی اگر تم ہمارے اس پر آ جاؤ گے تو کوئی بات نہیں تو کیا کریں گے ہم اپنے ملک سے تم کو نکال دیں گے تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دیا کیسی باتیں کرتے ہو مشرک کو اس ملک میں کوئی حصہ ہے اس ملک کے ایک رتی ایک ریزے کے بھی تم حقدار نہیں یہ ملک توحید پرستوں کا ہے توحید پرستوں کا ہے اللہ نے اللہ کی ملکیت ساری زمین و آسمان ہے وہ اپنے بندوں کو اس کا مالک بناتا ہے تو قرآن مجید کیسی کیسی آیتیں سنی ہم نے اور قرآن کو جو ترجمے کے ساتھ سنتا ہے سمجھتا ہے اس کے لیے عبادت بڑی آسان ہو جاتی ہے شاید آپ لوگوں کو بھی بڑی تکلیف ہوتی ہوگی قرآن سننا اس لیے کہ آیتیں سمجھ میں نہیں آتی قرآن تو سمجھ میں آتی ہے لیکن معنی سمجھ میں نہیں آتا لیکن جو معنی سمجھتا ہے اس کے لیے کھڑا ہونا بڑا آسان ہو جاتا ہے اور وہ سارے اقوام کی باتوں سے گزرتا ہے قوم عاد قوم ثمود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو لوگوں نے سلوک کیا موسیٰ علیہ السلام سے فرعون نے جو سلوک کیا اور مریم علیہ السلام کی جو باتیں آئیں یہ سارے واقعات سورتوں کی شکل میں اس کے پاس آتے ہیں تو سارا قرآن وہ سنتا ہے سورہ فاتحہ سے ہم نے شروع کیا سورہ ناس پر ہم نے ختم کیا کیسی کیسی باتیں قرآن نے ہمارے سامنے رکھی تاریخی واقعات بیان کیے اللہ تعالیٰ کے وعدے بیان کیے اللہ تعالیٰ کی وعیدیں بیان کی قوموں کے عذاب کا تذکرہ کیا کیسے کیسے قوموں کو اللہ تعالیٰ نے کیسے پکڑا
और अल्लाह के रसूल के साथ मुशरिकों ने कैसा सलूक किया, ये सारी चीज़ें कुरान मजीद में थी। तो बहरकैफ मुझे आपसे कहना ये है कि कुरान सुनना, नमाज में पढ़ना ये अलग चीज़ है, उसकी आयतों पर अमल करना, उसकी आयतों पर ईमान लाना ये अपनी जगह अलग चीज़ है। कुरान जिसे हम कहते हैं वही मतलू वही गैर मतलू, एक वही मतलू वो है जो कुरान है जिसकी तिलावत की जाती है, कुरान की तिलावत ये सवाब समझकर की जाती है, और कुरान सुनना तिलावत करना जैसे जिब्रील अमीन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे कुरान सुनते और सुनाते थे, सवाब का काम है। वही गैर मतलू ये अहादीस हैं जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाए। तो कितने लोग हैं जो हदीस सुनते हैं और अमल नहीं करते, जबकि अभी ईद की नमाज़ आ रही, ईद की नमाज़ में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ़ तौर से हदीस बतलाई है कि ईद की नमाज़ के दिन ज़वातिल खुदूर ऐसी औरतों को भी घर से निकालो जो कभी निकलती नहीं, यानी ऐसी बच्चियां जिनकी शादी नहीं हुई हैं घर की तन्हाई में रहती हैं, या ऐसी औरतें जो हालत हैज में हैं, इन तमाम को ईदगाह की तरफ निकालो, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, अल्लाह के नबी का हुक्म है। और ऐसे बहुत सारे मुफ्तियाने किराम हैं जो औरतों के मसलों को लेकर बड़ी बड़ी तकरीरें करते हैं, आज की औरतें ऐसी हो गई वैसी हो गई, लेकिन उनसे कहिए कि आप लोग मस्जिद को आने क्यों नहीं देते औरतों को, आपकी औरतें ईदगाह क्यों नहीं जाती। आप यकीन ना करें, यकीन करें ना करें, मैं यकीन के साथ कहता हूँ जिस दिन ईद की नमाज़ है, हम लोग वहाँ से वापस आ रहे थे, इसी सड़क से वापस आ रहे थे, तो इस थिएटर पर मैंने देखा कि कतार लगी औरतों की बुरख़े में, यहाँ जो थिएटर है औरतों की कतार लगी हुई, 2 बजे शायद था। ये नतीजा है, ये नतीजा है कि हमने औरतों को ईदगाह से दूर किया तो वो औरतें कहाँ चले गईं, अच्छा थिएटर जाएँगे, चलो तुम्हें ईदगाह बुला तो हम यहाँ नहीं आते थे। तो ये अल्लाह का आदाब है, अगर आपको यकीन ना आए तो आप भी एक बार देख लीजिए क्या अंजाम होता है। ये बड़ा अफसोस हमको होता है, जबकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरी हदीफ है, और उम्मे अतिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उस हदीफ की राविया हैं, कहती हैं कि यहाँ तक कि एक सहाबिया ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, अल्लाह के रसूल हम में से किसी औरत के पास अगर चादर ना हो तो क्या करें, आप तो कहते हैं कि सारे ईदगाह चलेंगे लेकिन हम में से किसी के पास चादर ना हो तो क्या करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि उसकी बहन उसे अपनी चादर में छुपा के लाएगी, लेकिन लाएगी ज़रूर, ज़रूर ईदगाह लाएगी। लेकिन मुझे ख्याल पड़ता है कि बहुत सारे अहबाब अपने घर की औरतों को ईदगाह नहीं लाते हैं। दो हकीकतें हो सकती हैं, नंबर एक, या तो आपका बस औरतों पर नहीं चलता, आप डम्मी हैं घर में, घर में डरा के भाभी आपको भेज, जाओ जी तुम्हें जाकर पढ़ पाओ, जाओ भाभी डरा को आपको भेज दो, तो आप डम्मी। दूसरी हकीकत यह है कि घर वालियाँ आना चाहते हैं, लाने की ताकत आप में नहीं, इसलिए कि आप पहले से प्रिपेयर नहीं होते। बहरहाल दोनों सूरतों में अल्लाह के पास आप जवाब दें, आपको जवाब देना पड़ेगा। जैसे रमज़ान भर में सहरी के वक्त उठते हैं, आप उठिए, क्या मामला है, आप क्या प्रॉब्लम है, पानी का प्रॉब्लम है। अगर आप 4 बजे उठ जाते हैं, जैसे सहरी के टाइम पर उठते हैं, सारे घर के अफराद नहा लेते हैं धो लेते हैं, ईदगाह पहुँचना आसान हो जाता है, कोई 100-200 किलोमीटर का फासला तो है नहीं, आप पहुँच सकते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस पर अमल कर सकते हैं। तो इसीलिए उलमा ने कहा कि रमज़ान में औरतों ने आपके साथ सहरी किया, औरतों ने आपके साथ रोज़ा रखा, औरतों ने आपके साथ एहतिकाफ किया, औरतों ने आपके साथ तरावी पढ़ी, लेकिन जब ईद की नमाज़ की बात आती है तो आप अकेले कैसे चले जाते हैं, आपके घर के औरतों को कैसे छोड़ देते हो, अल्लाह के नबी की हुक्म की नाफरमानी कैसे करते हो। ये अल्लाह, ये औरतों की हक़ तलफी है कि आप उसे छोड़ कर ईद की नमाज़ के लिए जाते हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अगर वाकई किसी को माजूर समझना होता
तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस औरत से कहते हैं जो चादर वाली नहीं थी, जिसको चादर नहीं मिली, बोला कोई बात नहीं, तुम घर में पढ़ ले सकती हो। या उस औरत को कहते जो हालत हैज में थी, कोई बात नहीं, तुम घर में पढ़ ले सकती हो। अल्लाह के नबी ने ना उसे छोड़ा ना इसको छोड़ा, बोला कि नहीं सारे ईदगाह। अब एक साहब ने सवाल किया, साहब ठीक है ईदगाह तो एक मुबारक जगह है, मुकद्दस जगह है, पाक जगह है, वैसी जगह ऐसी औरतें आकर क्या करेंगी? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका सबब भी बता दिया कि वो वहाँ बैठी रहें भले वो नमाज ना पढ़ें, हाँ कैसे ईदगाह जाएगी औरत उस हालत में कैसे जाएगी? बोला कि उस हालत में मुज़दलिफा नहीं जाती, उस हालत में मीना नहीं जाती हैं, हाँ उस हालत में काबतुल्ला में नहीं जाती हैं, भले वो नमाज नहीं पढ़ती हैं, तवाफ़ नहीं करती हैं, लेकिन जाती तो हैं। बोला कि वो ज़रूर ईदगाह जाएंगी, लेकिन अब बैठी रहेंगी और दुआओं में शरीक रहेंगी। ईदगाह में जो अल्लाह की रहमत उस मैदान में उतरती, कितना अच्छा मंज़र होगा। उसी ईदगाह में आप भी हों, आपके बगल में आपका बच्चा हो, औरतों के हिस्से में आपकी बीवी हो, आप कितने खुश नसीब हैं, जन्नत नुमा मंज़र होगा। आप तसव्वुर करके देखें, ये आदमी बेहतर है या वो आदमी जो दो हाथ हिला के अकेला चलाता है, ना बीवी ना बच्चे? हाँ आज लोग एहसास करें कि शरीयत ने जो चीज़ें आपको बतलाई हैं ये चीज़ें सही। कितनी हदीसें हैं जो पूरी ताकीद के साथ बताती हैं कि ईद की नमाज के लिए घर के सारे लोग निकलें, सारे लोग निकलें, ईदगाह में पहुँचें, ईद की नमाज अदा करें। अपने अंदर हिम्मत पैदा कीजिए हदीस पर अमल करने की, अपने औरतों को काने कीजिए, उनको मनवाइए कि हम ईद की नमाज़ ईदगाह में पढ़ेंगे, पहले से तैयार होंगे, सुन्नत के मुताबिक ईद की नमाज़ ईदगाह में पढ़ेंगे। तो बहर कैफ ये कुछ बुनियादी बातें थीं जो मुझे आपको बतानी थी, और ये बड़ी मुबारक रात है, हमने बहुत सारी दुआएं की हैं। अल्लाह ताला से हम पुरुमीद हैं कि अल्लाह सुबहानहु तआला हम सब की दुआओं को अल्लाह ताला ज़रूर कबूल करेंगे, और अल्लाह ताला से मोहलत मांगिए कि अल्लाह हमें ज़िंदगी में मोहलत दे कि हम नेकी करते रहें यहाँ तक कि अल्लाह ताला की रज़ामंदी हमको हासिल हो जाए। बहरहाल ज़िंदगी के इख्तिताम ये अल्लाह ताला के इल्म में, कौन कब तक जिएगा, किसकी सांस कब तक चलेगी, अल्लाह ताला को मालूम। जिसे कहा खमसुन ला यालमुहुन अल्गैब इल्लल्लाह, पांच बातें ऐसी हैं जिसका इल्म अल्लाह ताला को है। हाँ मा तदरी नफ्सुन बिअय्यि अर्दिन तमूत, यानी आदमी कहाँ मरेगा, आदमी क्या कमाएगा, ये सारी बातें जो अल्लाह ताला ने बताई हैं वो अल्लाह के इल्म में। लेकिन जब तक ज़िंदगी मुझे और आपको मिली है, उस ज़िंदगी में हम एक तरह की आखिरत की तैयारी करें और अपने तौर से इस काबिल अपने आप को बनाएं कि अल्लाह ताला के पास जब हम जाएँ तो अल्लाह कहें अय्या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना इर्जिई इला रब्बिकि रादियतन मर्दिया फ़दखुली फ़ी इबादी वदखुली जन्नती। अल्लाह ताला कहें कि ए नफ्स आजा, तेरा रब तुझसे राजी है, फ़दखुली फ़ी इबादी मेरे बंदों की जमात में दाखिल हो जा, देख ये जन्नत मैंने बनाई है तेरे लिए बनाई। तो अभी भी जन्नत के दरवाज़े खुले, खुले के नहीं खुले, हदीस में बताया गया कि जन्नत के तो सारे दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, उस वहाँ का कोई दरवाज़ा बंद नहीं होता। लिकुल्ली लैलतिन उतकाउ मिनन नार, हर रात अल्लाह ताला जहन्नम से लोगों को आज़ाद करते हैं। मुमकिन है, अल्लाह से उम्मीद है, हो सकता है कि इस रात हमारा नाम भी, भले 29वीं ताखरात है, शायद इसी रात मेरा और आपका नाम भी हो कि अल्लाह कह दें कि मेरे इन बंदों या बंदियों को हमने जहन्नम से आज़ाद कर दिया। इससे बढ़कर क्या चाहिए, इससे बढ़कर मुझे और आपको क्या चाहिए? या बाग़ी अल-ख़ैर अक़बिल व या बाग़ी अश-शर अक़सिर, ऐ नेकी करने वाले आगे बढ़, ऐ बुराई करने वाले रुक जा। हम कोशिश करते हैं कि आखिरी मौका है और आखिरी लम्हात हैं, ज़्यादा से ज़्यादा हम नेकी करें, अल्लाह इस नेकी को कबूल फरमाए। वैसे ये मस्जिद और यहाँ का महल वक़ूफ़ और ये हमारे छोटे छोटे बच्चे अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। आप यकीन करें न करें, ऐसे हीरे आपको कहीं नहीं मिलेंगे, कहीं नहीं मिलेंगे। ये माशाल्लाह ऐसी इनके अंदर ये हैं, और नेकी का ऐसा जज्बा है
जो हमको देखने में मिलता है, रात सारे चले जाते हैं तो बच्चे खड़ के नमाज़ें पढ़ते हैं। हाँ, और आपने देखा कि एक आम चीज़ जो हम देखते हैं कि रमज़ान के मौके पर ज़्यादा लोग आते हैं तो चप्पल ऐसे रखते हैं कि एक चप्पल इधर रहेगा तो एक चप्पल उधर रहेगा, सारा चप्पल रखने की जगह खाली रहेगी, सारे चप्पल नीचे रहेंगे, ये हर जगह होता है। तो मैंने दो बच्चों से कह दिया तो उन्होंने सारे चप्पल तरतीब दिए ताकि बड़े लोगों को थोड़ा समझ आ जाए कि चप्पल कैसे रखना है। लेकिन बता कि तीसरे दिन फिर वही पुरानी रविश शुरू हो गई, फिर वही चप्पल फेंकने लगे। बोला कि चलो अपना काम करते रहो, नशेमन पर नशेमन बनाता जा, हाँ तुम बनाते रहो, बिजली खुद गिर गिर के वो हाजिज हो जाए। तो कहा कि हम सिखाते रहेंगे, बताते रहेंगे कि चप्पल कैसे रखना है, इसलिए कि अल्लाह का घर है। खुदो ज़ीनतकुम इंदा कुल्ली मस्जिद, यानी ये ज़ेब ज़ीनत होनी चाहिए, हर चीज़ अपनी जगह होनी चाहिए। अल्लाह का घर है, यहाँ कचरा नहीं होना चाहिए, गंदगी नहीं होनी चाहिए। और चाय भी पीते हैं तो उसका खाली गिलास उसकी सही मुकाम पर पहुँचनी चाहिए और चप्पल सही तरीके से होनी चाहिए। तो बिल्कुल इसलिए कि अल्लाह का घर है। वअन्नल मसाजिद लिल्लाह फला तदउ मअल्लाहि अहदा। बहरकैफ मैं तमाम बच्चों के लिए अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह इन बच्चों के नेक आमाल को कबूल फरमाए, अल्लाह इन बच्चों के वालिदैन को और ज़्यादा अजर अल्लाह ताला अता फरमाए जिन्होंने बच्चों की ये तरबियत की। अल्लाह इन बच्चों को रोशन मुस्तकबिल अता फरमाए, अल्लाह इनको अच्छा सा फ्यूचर अता फरमाए, आमीन। हमारे साथ सीरत की बातें थी कि ये बहुत अहम बातें हैं, इसको आप सुनें और अपनी ज़िंदगी में अपनाने की कोशिश करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना पहुंचकर पहला काम क्या किया था, पीछे वाले आप बोल सकते हैं पहला काम क्या किया था, इसीलिए बोला ना, आप उतना दूर बैठे हैं तो मुझे लग रहा कि आप उतने नाराज़ तो नहीं, तो अगर करीब आ जाते हैं तो अल्लाह की रहमत क्या होती है और हमको अपने आगोश में देती है, अल्लाह की ज़्यादा रहमत होती है। तो बहरहाल थक गए हैं तो ज़रा टेक लग के बैठ सकते हैं, कोई बात नहीं है। तो हम लोग बोल रहे थे कि सबसे पहला काम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये किया कि मस्जिद बनाई, मदीने में क्या किया, मस्जिद बनाई। तो देखा आपने मस्जिद का कितना मुकाम है। तो ये मस्जिद भी ऐसी होनी चाहिए जहाँ सबको फ़ायदा मिले। मस्जिद ऐसे होनी चाहिए कि कभी भी कोई आए किसी किस्म का फतवा पूछना चाहे तो मुफ्ती साहब मौजूद। अरे आप किसी क्लिनिक में चले जाएं तो 24 आवर्स बोल के बोर्ड रहता है, डॉक्टर तो मिल जाता है, वो जिस्म का डॉक्टर है, रूह का डॉक्टर भी तो होना चाहिए ना। हाँ, कितने लोग परेशान हो जाते हैं, अपने कितने लोगों के मसाइल होते हैं, वो सारे मसाइल का बस एक ही हल है, अल्लाह का घर है। आदमी अल्लाह के घर में आता है, हाँ इमाम साहब से फतवा पूछना चाहता है, इल्म हासिल करना चाहता है, कुछ सीखना चाहता है, तो ऐसा कुछ इंतज़ाम हमारे मस्जिदों में हो कि अराउंड द क्लॉक, यानी किसी भी वक्त अगर आदमी आता है तो पूछ ले। तो इसका ये मतलब नहीं कि आप एकदम रात में 1 बजे फ़ोन लगा दें कि शेख साहब ये कैसा है, ऐसा लोग लगाते भी हैं, ऐसे लोग फ़ोन आते भी हैं, अल्लाह ताला सबको हिदायत दे। तो बहरहाल एक एक आदमी का निजी वक्त होता है, उसका प्राइवेट टाइम होता है, वही छोड़ कर सकते हैं, लेकिन उलमा इससे मुस्तस्ना है, इनको कोई हुदूद खुयूद नहीं होते हैं। बरका तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुँचते हैं तो सबसे पहले मस्जिद की तामीर करते हैं, और उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे हमने कहा कि अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के घर में जमा हुए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनसार और मुहाजरीन को जमा किया। अनसार वो थे जो मदीने के थे, मुहाजिर वो थे जो मक्के से हिजरत करके मदीना आए थे, ये कुल 90 मेंबर्स थे। उनको जमा किया, जमा करने के बाद अल्लाह ताला की आयत भी जैसे कहते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे लोगों को जमा किया, और जमा करने की बुनियाद ये थी कि ये जितने लोग जमा हुए हैं ये एक दूसरे के गमखार होंगे। गमखार का मतलब आप समझते हैं कि मक्के से जो लोग आए उनका यहाँ कोई नहीं था, तो मदीने के लोगों से कहा कि तुम दोनों गमखार बनो, और इनमें से कोई इंतकाल हो जाता है तो एक्चुअल अगर कोई इंतकाल होता है तो उसकी प्रॉपर्टी उसके बेटों को या उसके भाइयों को या उसके लोगों को मिलती है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अब उनको नहीं मिलेगी, इनको मिलेगी।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनका ब्रदरहुड कर दिया था, प्रॉपर्टी किनको मिलेगी, इनको मिलेगी। और ये विरासत का जो हुक्म था जंगे बद्र तक कायम रहा, जंगे बद्र तक कायम रहा। उसके बाद जैसे पहले आयत थी वो उलुल अरहाम बादुहुम औला बिबाद, उसके बाद अल्लाह ताला ने बता दिया कि निस्बती कराबतदार ज़्यादा हकदार है, निस्बती कराबतदार इनहेरिटेंस में ज़्यादा हकदार है। यानी अगर कोई आदमी मरता है तो सबसे पहले देखा जाएगा, एक आदमी कोई भी दुनिया से जाता है तो सबसे पहले उसके कफन दफन का ख़र्चा उसके जायदाद में से निकाला जाए, उसकी प्रॉपर्टी में से जो भी कफन दफन पर या हॉस्पिटल में था, हॉस्पिटल बिल ड्यू है तो हॉस्पिटल का बिल दिया जाएगा, उसके बाद उसका कर्ज़ा अदा किया जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि बाप ने कर्ज किया है, बेटे बोले अच्छा अब्बा चले गए उनसे ले लो भाई तुम्हें, हमारे पास क्या है, तो कर्ज़ा उनसे ले लेना, प्रॉपर्टी इन्हों लेना, बोला ऐसा तो नहीं होगा। तो कहा कि पहले उसका कर्ज़ा क्या करेंगे, अदा करेंगे, जो भी मरने वाले गए हैं उनका कर्ज़ा उनकी प्रॉपर्टी से अदा करेंगे। कितने हुए, दो हुए ना, एक कफन दफन जो भी इलाज मुआलजा था, दूसरा कर्ज़ा, तीसरा अगर उन्होंने कोई वसीयत की। अब जाने वाले जाते हैं बोलते हैं भाई मेरी प्रॉपर्टी में से एक 10 लाख रुपए मस्जिद हफीदिया को दे दो या किसी और जगह दे दो, ये क्या है, ये विल, विल क्या बोलेंगे उसे, विल, और कहता है वसीयत नाम, ऐसा कर सकता है आदमी, लेकिन कितना करेगा, 1/3 ही करेगा, ऐसा नहीं करेगा पूरी प्रॉपर्टी मिला को भाई हफीजिया को दे डालो, तुम्हारे बच्चे का ना, उस ऐसा नहीं कर सकता, उसका एक लिमिट है, उसी लिमिट में क्या कर सकेगा वो दे सकेगा। हाँ अगर किसी बच्चे को आख कर दे या कोई बच्चा नाफरमान है या कोई मुसलमान का बच्चा काफिर हो जाता है तो मुसलमान बाप की विरासत में उसे हिस्सा नहीं मिलेगा, अगर कोई काफिर हो जाता है मुर्तद हो जाता है तो उसे हिस्सा नहीं मिलेगा। उसके बाद जो बच रह जाता है वो तकसीम होगा, पहले सारी चीज़ें होंगी, वसीयत का निफाद होगा, कर्ज की अदायगी होगी, जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज का ज़माना ऐसा है कि लोग कर्ज करके कमाल किया समझते हैं, मैं कितने लोग टोपियाँ पहनाया मालूम, ऐसे बोल फ़ख्र से बोल मैं क्या क्या करा मालूम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस मिक़दाद रज़ी अल्लाह अन्हु, एक जनाजा मस्जिद में आता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं इस जनाजे पर कोई कर्ज है, तो दूर से आवाज़ आई अल्लाह के नबी 3 दिरहम या दीनार कर्ज है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहा, मैं पढ़ाता नहीं जनाजा, आप लोग पढ़ो, कितना कर्ज है, 3 दिरहम या दीनार। तो मिक़दाद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो मैं दे देता, आप पढ़ा दें, वो कर्ज़ा क्या करूँगा मैं दे देता। दूसरे दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर उनसे पूछे मिक़दाद कर्ज़ा दे दिए, तो मिक़दाद रज़ी अल्लाह तआला का अल्लाह के नबी अभी तो कल इनका इंतकाल हुआ, आज मैं कैसा, अच्छा फिर उसके बाद फिर तीसरे दिन पूछे, तो मिक़दाद रज़ी अल्लाह तआला का अल्लाह के नबी मैंने वो कर्ज़ा दे दिया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अल आन बरद जिल्द, अब उनकी चमड़ी ठंडी पड़ी, अब उनकी चमड़ी क्या हुई, ठंडी पड़ी। देखा आपने कर्ज कैसी चीज़ है, कर्ज कैसी चीज़ है, अल्लाह अकबर, वो भी 3 दिरहम, या बग़ैर इसके लोग हज़म कर जाते हैं। कहा कि 3 दिरहम की बात है तो मैं मेरे भाइयों से मेरे बच्चों से भी कहूँगा जब ये बड़े हो जाएंगे, आप लोगों से कहूँगा कि अपनी ज़रूरतों को मिनिमाइज़ कर दीजिए, आपकी जो भी नीड्स हैं ज़रूरतें हैं उसे आप क्या कर दीजिए, छोटा कर दीजिए, ताकि किसी के सामने हाथ फैलाने की ज़रूरत ना पड़े, किसी के सामने मजबूर होने की ज़रूरत पड़े। जितनी चादर उतने पैर, इसीलिए बोलते हैं अगर आप ज़्यादा पैर फैला लेंगे चादर उतनी नहीं है तो मुश्किल हो जाएगा। कहा कि किसी से कर्ज़ा लेने की नौबत, लेकिन कर्ज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी लिया, कर्ज़ लेना ऐब नहीं, लेकिन कर्ज अदा नहीं करना ये ऐब। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कर्ज लिया, कहा कि अगर कोई कर्ज किसी को देता है तो उसका बड़ा सवाब है अल्लाह ताला, लेकिन अगर कोई देने की नीयत से दे
अगर कोई धोखे की नियत से लेता है तो अल्लाह की मदद उसमें शामिल नहीं होती है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि तो कुछ उसकी विरासत की बातें थीं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार और मुहाजरीन के बीच ये भाईचारगी कराई, इस्लामिक ब्रदरहुड का जो सिस्टम था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। सही बुखारी में इसकी एक मिसाल आप समझें कि ये सिर्फ बातें नहीं थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों को बिठाया हो, सिर्फ बातें की हो, भेज दिया, ऐसा नहीं था। प्रैक्टिकल अमली तौर से उनकी ज़िंदगियों में वो चीज़ मौजूद थी। जैसे अब्दुल बुखारी की रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो आदमियों के बीच में, दो सहाबा के बीच में मुआखात कराया, यानी भाई भाई बनाया। वो कौन थे? एक अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु थे और दूसरे साद इब्न रबी थे। साद इब्न रबी थे। अब्दुर्रहमान इब्न औफ ये मक्का से आए थे और साद इब्न रबी मदीने के थे। तो अंसार में तो दोनों को जब भाईचारा ही कराई तो साद इब्न रबी ने कहा, मैं अंसार में सबसे ज़्यादा मालदार हूँ, मैं अंसार में सबसे ज़्यादा मालदार हूँ, आप ऐसा करें कि मेरा माल दो हिस्सों में बांट कर आप आधा माल लें। ऐसा कोई छोड़ सकता क्या आज के ज़माने? एक इंच ज़मीन के लिए दस दस साल भाई आपस में लड़ते हैं, एक बारिश ज़मीन के लिए भाई भाई को देने को तैयार नहीं। कोर्ट में चलेगा मुकदमा, हाँ दूसरा डिपार्टमेंट खाएगा कोई बात नहीं, लेकिन भाई नहीं खाना। एक बारिश ज़मीन, ये सहाबे इकराम की, ये देखिए कह रहे हैं कि मेरा आधा माल आप ले लें, मेरे माल के दो हिस्से करें, आधा माल आप ले लें। यही तो सहाबे इकराम। और आगे वो कहते हैं कि मेरी दो बीवियां हैं, आप देख लें आपको कौन पसंद आती है, तो मैं एक बीवी को तलाक दे देता हूँ, इद्दत ख़त्म होने के बाद आप उस औरत से शादी कर लें। देखा कहा उस आगे चलकर वो कहते हैं कि अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु, उन्होंने साद बिन रबी से ये बातें सुनी, सुनने के बाद कहा, बारकल्लाहु फी अहलिक व मालिक, अल्लाह तुम्हारे अहल और माल में बरकत दे, तुम्हारे बीवी बच्चों में, तुम्हारे माल में अल्लाह बरकत दे। तो देने वाले के जज्बे को देखिए, लेने वाले की खुददारी देखिए। वो कहते हैं आप ऐसा करें, मैं मक्के से आया हूँ, मुझे मदीने का बाज़ार कहाँ है नहीं मालूम, मुझे मदीने का बाज़ार बता दें, ना मुझे आपके माल की ज़रूरत है, ना मुझे आपकी किसी बीवी से शादी करना है तलाक़ के बाद, मुझे मदीने का बाज़ार बता दें। तो अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाहु अन्हु ने, साद बिन रबी रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु ने उनको क़ैनुक़ा का बाज़ार बताया, जो यहूदी कबीले थे उनके बाज़ार लगते थे, जैसे आज आप कहें सौकार पेट का बाज़ार, उसमें सबसे ज़्यादा कौन लोग हैं? हाँ मुसलमान हैं। वो ज़माने में भी ऐसे ही था, सारे मार्केट, सारा इकनॉमिक उन्हीं के कब्ज़े में था, वही लोग कब्ज़ा उसमें थे, वही लोग एक्सपोर्ट करते थे, इम्पोर्ट करते थे, वही लोग वड्डी पे पैसा देते थे मदीने में, वही सारे मार्केट में वही कब्ज़े में थे। तो साद बिन रबी ने बताया भी तो बनू क़ैनुक़ा का बाज़ार बताया। तो कहते हैं अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाहु अन्हु बाज़ार गए, वापस आए पहले दिन तो उनके हाथ में पनीर और घी था। एक दिन में गए हैं मार्केट, लेकिन वापस आए कैसे? पनीर और घी लेकर आए। उसके बाद रोज़ाना आते जाते रहे, उसके ज़र्रे दिन के बाद देखा उन्होंने कि उनके हाथों, उनके कपड़े पे जर्दी का निशान, यानी खूब खुशबू लगाते थे उस ज़माने में, मुस्क और अंबर जो लगाते, कस्तूरी, तो वो निशान पड़ जाता था। आज के ज़माने का लेटेस्ट ज़माना तो नहीं था। तो साद बिन रबी ने पूछा, कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि अब्दुर्रहमान इब्न औफ के ड्रेस पर 900 लगाते नहीं, वैसा इत्र लगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखकर पूछा कि अब्दुर्रहमान क्या है? बोला अल्लाह के नबी मैंने शादी करी। आप तसव्वुर करके देखिए, आज के ज़माने में ऐसा अगर किसी शेख को बताए बगैर शादी करो तो क्या हाल होगा?
लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मालूम है कि अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने क्या किया है, शादी कर ली। शादी कर क्या सादगी थी सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की। अल्लाह के नबी के पूछने के बाद वो बता रहे हैं कि मैंने शादी कर ली, ना इनको कुछ नाराज़गी कि मुझे क्यों नहीं बताया, ना उनको एहसास, बोला कि सादगी थी। तो कहा कि मैंने शादी की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले पूछा कैसा, परवाह नहीं मालदार औरत की, उनके अब्बा अच्छा कमाए को ही, मैं रहे तो ऐसा पूछूँगा, तुम्हें भी ऐसा पूछेंगे नहीं, नहीं नहीं पूछेंगे। नहीं भाई, किसी औरत से आदमी शादी करता है तो हम लोग क्या पूछते हैं, अच्छा बड़ा घराना चाहिए बच्ची, अच्छा दौलत सब है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या पूछा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या पूछा, देखिए, औरत को मेहर कितना दिया, क्या सवाल कर रहे हैं, औरत को मेहर कितना दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि सवा तोला सोना, खजूर किया बीज होता नहीं, बीज के बराबर सोना मैंने दिया, खजूर का बीज सवा तोला होता है सोना, तो उस पर भी जैसे कहते हैं अरे आपके पास सोने का पहाड़ है क्या जी, खोद को लाए वहाँ से, कितना दिए उन्होंने, खजूर का आप जाकर तोलिए, खजूर का भी हमारे पास अभी तो मोबाइल में भी आ गए नहीं, खजूर का बीज रख के, खजूर खाते ना रख के, कितना आता है। तो कहते हैं कि उतना सोना देने पर भी कहा तुम्हारे पास खजूर का सुनने का पहाड़ है क्या तुम्हारे पास, आज देते ना वो बड़े बड़े, अब ये देखे तो क्या बोलेंगे। खैर दे सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है, आप दें 140 ग्राम 200 ग्राम जो भी देते हैं दें, अल्लाह ताला ने दिया है तो दें, लेकिन दीनदारी हमारे पास प्रायोरिटी हो, दीनदारी को हम तरजीह दें। तो कहते हैं कि अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से एक रिवायत और भी आई है कि अंसार ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, अल्लाह के नबी ऐसा करें कि मुहाजिरों के पास कोई दौलत नहीं है, हमारे पास खजूरों के बागात हैं, ऐसा करें कि उनको और हमारे बीच में तकसीम कर दें। तो अंसार ने कहा कि नहीं, हम लोग नहीं देंगे। तो कहा कि अच्छा ऐसा करो, आप काम करो हमारे बागीचों में, जो भी फल आएगा हम आधा आधा ले लेते हैं। तो मुहाजिर काम करते थे अंसार के बागीचों में और आधा आधा फल ले लेते थे। तो बहरहाल इन बातों से मालूम होता है कि किस कदर उनके दरमियान मोहब्बत, खुलूस, ईथार और क़ुरबानी, ये सारी चीज़ें थी। लेकिन अंसार ने, मुहाजिर ने इसका कोई गलत फ़ायदा नहीं उठाया, मुहाजिर ने ही नहीं किया कि अच्छा मिलता है तो ले लें, अंसार से उनके बगीचे ले लें, सारी चीज़ें ले लें, नहीं ऐसा नहीं किया। तो मालूम ये होता है कि मुसलमान ये खुददार होता है, खुददार होता है। जैसे हम लोग आज के ज़माने में देखते हैं कि जितने भिखारी फ़कीर मुसलमानों में मिलते हैं, दूसरी कौमों में बहुत कम मिलते हैं, इसलिए कि हमने दे देकर भिखारी बना दिया। हाँ, और ये अजीब ये है। तो लेकिन अल्लाह के नबी से ज़रूरत कौन ले सकता है, ज़रूरतमंद आदमी ले सकता है, जिसको ज़रूरत है और जिसके अखराजात, जिसकी कमाई उसके अखराजात को की भरपाई नहीं होती है, मजबूर है, वो ले सकता है। लेकिन एक आदमी है, हट्टा कट्टा है, तनोमंद है, मेहनत कर सकता है, अगर वो भीख का सहारा ले लेता है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि क़ियामत के दिन वो ऐसे आएगा कि उसके चेहरे पर सिर्फ हड्डियाँ होंगी, गोश्त नहीं होगा। अल्लाह ताला सबको बचाए रखे। तो उसके बाद इन्होंने बहुत सारे उसूल बयान किए हैं कि कैसे कैसे उसूल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए थे कि, लेकिन कहते हैं कि ये सारे जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने की जो सोसाइटी बनाई थी, उस सोसाइटी का असर सहाबा इकराम पर हुआ। जैसे एक सहाबी ने आपसे पूछा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सा इस्लाम बेहतर है, सबसे अच्छा इस्लाम कौन सा है। जैसे हम लोग ये समझते हैं कि इस्लाम का मतलब है कि आप बस नमाज पढ़ते रहें, अल्लाह अल्लाह करते रहें और बस यही इस्लाम है। बोला कि नहीं, इस्लाम ये है लेकिन साथ साथ ये है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया तुम खाना खिलाओ गरीबों को, क्या करो खाना खिलाओ। आप लोग देखते हैं माशाल्लाह मुसलमान कितनी खिदमत कर रहे हैं। मैं नहीं कहूँगा कि ये काम सिर्फ दूसरे करते हैं, मुसलमान भी करते हैं, ज़्यादा करते हैं,
रमज़ान के मौके पर कितने लोगों को आपने खिलाया होगा, कैसे लोग मुस्तफ़ीद हुए होंगे। गरीबों को खाना खिलाना ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन इस्लाम है। और जिसे आप जानते हैं उसे भी सलाम करें, जिसे नहीं जानते हैं उसे भी सलाम करें। तो मैं सारे लोगों से कहूँगा कि जिस मुसलमान को भी आप समझते हैं कि ये मुवहिद है, तौहीद परस्त है, आप उसे ज़रूर सलाम करें। कुछ लोग हैं वो पहले देखेंगे, अच्छा इन्होंने हमारे जमात की किए, सलाम करें, नहीं तो सलाम भी नहीं करें। मैं जानता हूँ ऐसे लोग, हमारी गली में लोग ऐसे हैं, हम उनकी दाढ़ी देख के जल्दी जज्बे में आके सलाम करते, उन्होंने जवाब देते हैं, दिल को बड़ा दुख होता। हाँ मैं सोचता अरे क्या मैं मुसलमान नहीं किए, नहीं उन्होंने मुसलमान नहीं, मुसलमान है तो मुसलमान को सलाम करना या तो सलाम का जवाब देना। हाँ हर गिर जवाब देते कह क्या भाई रीज़न, हमें उनके नहीं करते। अच्छा कौन किसका है ये फैसला कौन करना, शरीयत करना। अल्लाह के नबी सल फरमाया मन इस्तक़बला क़िबलताना, जो हमारे क़िबले की तरफ रुख करके नमाज पढ़े। हाँ जो हमारे क़िबले की तरफ रुख करके नमाज पढ़े वो मुवाहिद है तो मुसलमान है। सलाम उसके आप उसे सलाम करें, जिसे आप जानते हैं नहीं जानते हैं। अब्दुल्लाह बिन सलाम रज़ी अल्लाह तआला मदीना तशरीफ़ लाए तो कहते हैं कि मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ, जब मैंने आपका चेहरा मुबारक देखा तो अच्छी तरह समझ गया कि ये किसी झूठे आदमी का चेहरा नहीं हो सकता। फिर आपने जो पहली बात जो फरमाई, ऐ लोगो अफशुस्सलाम, सलाम फैलाओ, क्या करो। लेकिन यह और बात है कि हमारे पास सलाम ही बदल गया है, सलाम के अल्फाज बदल गए, हाय बाय पता नहीं क्या क्या बोलते हैं, या सलाम करें भी तो सलामकुम पता नहीं अल्फाज कहाँ, अच्छा सलाम करो अस्सलाम वालेकुम सलाम, या अच्छा सलाम करो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, अब्दुल्लाह बिन सलाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैंने सुना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि सलाम फैलाओ। सलाम कितनी बड़ी चीज़ है, आप अपने बच्चे को सलाम करते हैं, घर में जाते हैं तो घर में दाखिल होने से पहले सलाम करते हैं, मतलब क्या होगा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, कितनी बड़ी दुआ है, इसमें क्या आयत है। आप अपने बच्चे को सलाम करें, घर वालों को सलाम करें, इतना सलाम करने के बाद घर में कभी बेबरकती रहेगी, घर में बीमारियां जमेंगी, घर में नहुसत आएगी, आप सलाम करें, सलाम से बढ़कर क्या है माशाल्लाह अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। तो एक साहब से मैं मिला, उनका एक केस चल रहा था कोर्ट में, कई साल वो केस चल रहा था, तो किसी किनारे केस हल नहीं हो रहा था, तो वो जज जो साहब थे वो मुसलमान ही थे, और केस जो बना था बिल्कुल उसमें वो मज़लूम थे, उसमें वो मज़लूम थे, उनका कोई कसूर नहीं था, खामखा उन पर टैक्स डाल दिया गया था जिससे वो छुटकारा पा गए। वो कहते हैं कि जब वो जज साहब जाने लगते फैसले के बाद, जब जो भी तारीख हो जाती जाने लगते तो वो सिर्फ सलाम करते, हमारे जो साहब कहते मैंने कुछ नहीं किया, मैंने क्या करा उनको, जब भी वो जाने लगते तो मैं सलाम करता। उस सलाम की बरकत आई हुई, कई सालों के बाद मुकदमा उनके हक़ में गया, अल्लाह ताला ने वो जो साहब, उन्होंने उसे रिश्वत नहीं दी न कुछ किया न उनको ऐसी वैसी बातें कहे, बस कहा कि बोला आप क्या करते थे साहब, बोला मैं कुछ नहीं करता था, वो जब बाहर आते थे कार में सवार होने के लिए मैं तुम्हें सिर्फ सलाम करता था। ये सलाम ऐसे है जो लोगों की दिलों में मोहब्बत पैदा करते, आप सलाम करें दुश्मन से दुश्मन भी गल जाएगा और वो आपका हमनवा बन जाएगा, आपके सामने वो बड़ी इसके साथ आप तवादो और इनकिसारी के साथ आपसे बात करेगा। सलाम ऐसी चीज़ है। तो कहते हैं खाना खिलाओ, फिर बात वही है मिस्कीनों को खाना खिलाओ, बड़ा सवाब है, बड़ा सवाब है माशाल्लाह। कितने लोग हैं रमज़ान के मौके पर मोतकिबीन को खाना खिलाते हैं, इसका सवाब सवाब समझ कर करें, नियत को खालिस रखें, अल्लाह इसका अजर आपको देगा। आदत के तौर पर अगर कोई अमल करते हैं तो फिर मुश्किल है। खाना खिलाओ, सिले रहमी करो, सिले रहमी किनशिप, आदमी उसके रिश्तेदार हैं, खाला है, फूफू फूफी है, मामू है, ये जो रिश्तेदार आपके हैं
इन रिश्तेदारों के साथ आप अच्छा करें। हम मैं आमतौर से हम देखते क्या हैं, आदमी सारे लोगों से अच्छा होता है, अपनों से नाराज़ होता है, रिश्तेदारों से वो नाराज़ होता है, लेकिन सारे लोगों की तारीफ़ करेगा। जो अपने रिश्तेदारों का नहीं है वो दूसरों का कैसे हो सकता है। सिले रहमी करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने रिश्तेदारों से ही कहा था, फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कहा था, मैं रिश्तेदारी का तुम्हारे साथ हुस्न सलूक कर सकता हूँ, बाकी अल्लाह ताला के अज़ाब से मैं किसी को बचा नहीं सकता। सिले रहमी ऐसी है जिसके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जो आदमी ये चाहता है कि उसकी उम्र में इजाफा हो, उसकी उम्र बढ़े, उसकी रोज़ी रोटी में बरकत हो, वो क्या करें, सिले रहमी करें, रिश्तेदारों के साथ अच्छा करें। अभी रमज़ान का मौका था, अभी भी ख़त्म नहीं हुआ, अभी दो दिन है, आप कर सकते हैं। आप एक एक किलो खजूर ले लें, सारे मामी फूफी आप उनको भेजें, बुलाए तोहफ़ा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तोहफ़ा लेते थे, देते थे, कैसी कैसी चीज़ें हैं, इससे मोहब्बत बढ़ेगी, रिश्तेदारों में मोहब्बत बढ़ेगी। या ये नहीं कर सकते हैं तो कम अज़ कम एक फ़ोन ही कर लें, या कि कभी घर चले जाएँ, खैरियत दरियाफ्त कर लें कि कैसे जी रहे हैं, कैसे शबरोज़ हो रही है, क्या हालात हैं। यही बस दुनिया की ज़िंदगी में कुछ हम कर सकते हैं, वरना हमारी मुख्तसर ज़िंदगी अदावतें बुग़्ज़ो हसद पालते रहेंगे तो ज़िंदगी कैसे भी गुजर जाएगी। हदीस में ही बताया गया कि सिले रहमी करो और वसल्लू बिल्लैल वन्नास नियाम, और रात को नमाज पढ़ो जब लोग सो रहे हैं। अल्लाह अल्लाह, जितने लोग यहाँ मौजूद हैं, बच्चे हैं, औरतें हैं, बूढ़े हैं, जवान हैं, सबसे कहूँगा कि रमज़ान के जाते जाते तहज्जुद और क़ियामुल लैल ख़त्म नहीं हो जाती, ख़त्म नहीं हो जाती, ये तो हर दिन का मसला है, हर दिन का मसला है। कि इसीलिए कहते हैं कि हर रात अल्लाह तबारक व तआला आवाज़ लगाते हैं कि हाय कोई दुआ करने वाला, मैं उसकी दुआ को कबूल करूँ। तो रमज़ान आता इसलिए है कि आपको तहज्जुद की आदत डलवाए, आप तहज्जुद और क़ियामुल लैल करने वाले बने। तो ये आप जहन में रख लें कि ये पाबंदी रमज़ान के बाद शव्वाल में भी होगी या उम्र भर होगी, हम इसको नहीं छोड़ेंगे। और इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस में बताया कि जब लोग सो रहे हों तो नमाज़ पढ़ो, और साथ साथ कहा तो इसका फ़ायदा क्या मिलेगा, कहा कि जन्नत में सलामती के साथ दाखिल हो जाओ, तदखुलुल जन्नत बि सलाम, रवाहु अब्दुस्सलाम। कहा कि वो अब्दुल्ला बिन सलाम वो कहते हैं कि ये सारे काम आप कर लेंगे तो अल्लाह की जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। इसीलिए आप फरमाते हैं वो शख्स जन्नत में दाखिल नहीं होगा जिसका पड़ोसी उसकी शरारतों से महफूज नहीं रहेगा। आप किसी भी जगह हैं, किसी भी अपार्टमेंट में हैं, किसी भी ग्रुप हाउस में हैं, किसी भी जगह हैं, या इंडिविजुअल हाउस में हैं, आपका बाजू वाला नेबर परेशान है, खाते आप सारे हैं छिलके उसके घर के सामने डालते हैं, बेचारा परेशान, पार्किंग में परेशान, ऊपर परेशान, और इतना वैल्यूम बढ़ाते हैं कि बेचारा वो परेशान। तो ऐसे अगर ऐसा होता है या तो बच्चे परेशान करते हैं, तो आदमी को ऐसी चीज़ों से बचना चाहिए। कहा कि ऐसे आदमी जन्नत में दाखिल नहीं होगा जिसका पड़ोसी उसकी शरारतों से महफूज ना, शरारतों से महफूज ना। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे ये भी फरमाया, मदीने में लोगों को समझाते थे कि मुसलमान वो है, अब मुसलमान कौन है अगर किसी से पूछे तो हम क्या बोलेंगे, अरे मुसलमान वो है जो मस्जिद जाता है, नमाज़ पढ़ता है और दिखता है कि वो मुसलमान है, चेहरे पे दाढ़ी है, सर पे टोपी है, उसका लिबास मुसलमान है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मुसलमान वो है जिसकी ज़बान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज हों, उसकी ज़बान बदगोई नहीं करती, उसकी ज़बान गीबत नहीं करती, उसकी ज़बान से गालियाँ नहीं निकलती, और उसका हाथ लोगों पे बिला वजह नहीं चलता है, हाथ भी रुक जाता है, ज़बान भी रुक जाती है, वो शख्स मुसलमान है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी फरमाते हैं कि तुम में से कोई आदमी मोमिन नहीं हो सकता यहाँ तक कि अपने भाई के लिए वही चीज़ पसंद करे जो दूसरों के लिए पसंद करता है, अपने लिए पसंद करता है। अपने लिए आप क्या चाहते हैं, मैं अच्छा रहूँ, मेरे बच्चे अच्छे रहें, मेरा घर अच्छा रहे, आप दूसरों के लिए भी यही चाहें
कि दूसरों के बच्चे भी अच्छे रहें, दूसरों के घर भी आबाद रहें। अगर कोई ये चाहता है कि मेरा घर आबाद रहे, सारों के घर उजड़ जाएं, तो ऐसा शख्स कैसे मोमिन हो सकता है, ऐसा शख्स कैसे मोमिन हो सकता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए फरमाया कि सारे मोमिनीन एक आदमी की तरह हैं, अगर उसकी आँख में तकलीफ हो तो सारा जिस्म तकलीफ महसूस होता है, और अगर सर में तकलीफ़ हो तो सारे जिस्म में तकलीफ़ महसूस होती है। तो मोमिन भी आपस में ऐसे ही हैं, एक को दुख होता है तो सारों को दुख होता है। तो बरकैफ़ ये सारी हदीसें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी फरमाते थे, आपस में बख्स न रखो। बख्स बोले तो बख्स किसे बोलते हैं? बख्स अदावत, अदावत दुश्मनी। आपस में बख्स न रखो, बाहम हसद न करो, एक दूसरे से पीठ ना फेरो। ये हम लोग प्रैक्टिकल अब लोगों के सामने देख रहे हैं। हम लोग गए तो भी ऐसा चेहरा फिरा के चले जाते, जैसे कोई देखता नहीं। हाँ, कितनी गलत हरकत है। सामने कोई मोमिन बंदा आता है, मुसलमान आता है, आपको सलाम करता है, तो उसके सलाम का जवाब नखवत से, तकब्बुर से आप ऐसा चेहरा फिरा के चले जाते, तो आप फिरौन हैं? आप क्या फिरौन हैं? आपको अल्लाह ताला से डरना चाहिए। लोगों से अंतल का अखा का विवज़ ही पड़े। अगर कोई सामने आपका मोमिन भाई आता है तो हंसते हुए मिलो, हंसी हुए चेहरे से मिलो, ताकि वो आपसे कहे कि मेरा एक मुसलमान भाई। तो लोगों में फ़ख्र से चेहरा घुमा के चला जाना अच्छी आदत नहीं है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अल्लाह के बंदो भाई भाई बनकर रहो। किसी मुसलमान के लिए हलाल नहीं कि अपने भाई को तीन दिन से ज़्यादा ऊपर छोड़। मैं जितने मेरे साथ बैठे हैं या मेरी आवाज़ मेरी माएँ बहनें सुन रही हैं, सबसे कहूँगा कि अभी हमारे पास टाइम, ईद की नमाज़ जाने से पहले अगर किसी से आपके ताल्लुकात में दरारें हैं, किसी से आपके ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, तो आप उन ताल्लुकात को सवार कर लें। यह ना समझें कि आप थोड़ा नीचे उतर जाएं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं है। हम नहीं चाहते कि नफ़रतें ख़बर में ले जाएं, ख़बर में ले जाएं, और लोग हमारे साथ ढोकर ये नफ़रतें भी हमारे ख़बर में हमारे मिट्टी के साथ डालें। मरने से पहले, यहाँ से उठने से पहले हम सारे लोगों को माफ़ कर देना चाहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों को माफ़ किया जिन्होंने आपके सर पर ऊँटनी की ओझड़ी गोबर डाला, उन लोगों को माफ़ किया जिन्होंने आपकी बाप के बच्चों उन्हें आपकी बेटियों को सताया, अल्लाह के नबी ने माफ़ किया। उन लोगों को भी माफ़ किया जिन्होंने आपकी बीवियों पर इल्ज़ाम लगाए, अल्लाह के नबी ने माफ़ किया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ला तसरीब अलैकुम अल्यौम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों को माफ़ किया जिन्होंने आपके सर पर मिट्टी डाली, उन लोगों को माफ़ किया जिन्होंने आपके चेहरे पर थूकना चाहा, उन लोगों को माफ़ किया जिन्होंने आपकी कत्ल की साजिश की, नबी ने माफ़ कर दिया। तो फिर हम कौन होते हैं, हम क्यों माफ़ नहीं कर सकते हैं? और फिर हम अल्लाह से कह रहे हैं, अल्लाहुम्मा इन्नक अफू, तुम्हारी अफू कहाँ गई? अल्लाह से आप अफू दरगुजर मांग रहे हैं, अल्लाह से कह रहे हैं अल्लाह बख्श दे, आपकी बख्शिश कहाँ गई? आप क्यों माफ़ नहीं कर पाते हैं? आप क्यों किसी को माफ़ नहीं कर पाते हैं? अला तुहिब्बूना अन यग़फिर अल्लाहु लकुम, क्या नहीं चाहते हो कि अल्लाह तुमको माफ़ करे? अल्लाह तुमको माफ़ तब करेगा तुम अपनों को माफ़ करो। ये तुम्हारी कैसी पॉलिसी है, ये कैसे अजीब उसूल अपनाए हुए हो कि हम अपनों को माफ़ नहीं करेंगे लेकिन ऊपर वाला हमको माफ़ करे? ऐसा हो सकता है? ऐसा हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। अरे पहले अपनों को तो माफ़ करो, अब अल्लाह के सामने हाथ उठाओ, गिड़गिड़ाओ, रो, अल्लाह अल्लाहुम्मा इन्नक अफूवुन तुहिब्बुल अफ्वा फ़ाफ़ू अन्नी। इस दुआ का सही मतलब तब समझ में आएगा, कितनी लज्जत इसमें मिलती है जब अपनों को आप माफ़ करते हैं, आपका दिल साफ हो जाता है। आपका दिल जिसमें न किसी के खिलाफ बख्स है, हसद है, अदावत है, कपट है, कदूरत है, बिल्कुल साफ। ये सारे नाग हैं जो अपने दिलों में हम पालते हैं,
इन नागों का जहर दूसरों को तो नुकसान नहीं पहुंचाएगा, आपके सीने में जो दिल है वो काला हो जाएगा जहर से, उनकी तरक्की आप देख नहीं सकेंगे, आप रोते रहेंगे, हाँ ऐसा होगा उन्हें, अरे उसे गले लगा लो ना, सारा मसला हल हो जाएगा, उसकी तरक्की देखकर आपको खुशी होगी। तो इसीलिए कहते हैं मुसलमान मुसलमान का भाई है, न उस पर जुल्म करे न उसे दुश्मन के हवाले करे। जो शख्स अपने भाई की ज़रूरत में कोशिश करेगा, अल्लाह उसकी ज़रूरत पूरा करेगा। आपके भाई को किसी चीज़ की ज़रूरत है, आप उसकी कोशिश करें, अल्लाह आपकी ज़रूरत पूरी करेगा। अल्लाह अकबर। तो कहते हैं जो शख्स किसी मुसलमान का कोई गम और दुख दूर करेगा, अल्लाह उस शख्स से रोज़े क़ियामत उसका दुख दर्द दूर करेगा। बात साफ है, जो शख्स किसी मुसलमान की पर्दा पोशी करेगा, अल्लाह अल्लाह, मैं मेरे सारे सुनने वालों से कहूँगा, कभी भी किसी फितने के फैलाने में आप एक उसमें फ़र्द ना बन जाएं, मैसेज फॉरवर्ड करने में किसी के आदमी के ताल्लुक से, क्या भी बुरा बात मैसेज आया पहले इन्हों वायरल कर दें, बोला कि ये आप उसके ऐब को छुपाएँ, अल्लाह कल हशर में आपके ऐब को छुपाएगा। जैसे लोग बोलते हैं उनके बारे में, क्या मेरे से पूछो मैं बोल तुम्हें, ऐसे नहीं बोलते, तुम्हारे बारे में कौन बोलना, उनके बारे में तुम्हें बोलते हैं, तुम्हारे बारे में अल्लाह बोलेगा कल क़यामत के लिए। आज 10 लोगों के सामने आप बोल रहे हैं, 10 करोड़ या उससे भी ज़्यादा हशर में जो खलकत जमा होगी उसके सामने अल्लाह उसके फरिश्ते बोलेंगे, बेहतर है आप छुपा लो, अल्लाह ताला वहाँ छुपाएगा। सौदा आसान है, डील बड़ा आसान है, या चंद लोगों के सामने तुम बोल रहे हो, कल हशर में अल्लाह उतने लोगों के सामने तुमको जलील करेगा। तो बड़े फ़ख्र से लोग बोलते हैं मैं बोलता हूँ, देख बात सुनो उनके बारे में, हाँ तो आदमी अपने ऐब छुपा ले, अपनी इस्लाह की कोशिश करे। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम लोग ज़मीन वालों पर मेहरबानी करो, तुम पर आसमान वाला मेहरबानी करेगा। अल्लाह अकबर, कैसी कैसी आयतें हैं। तो मैं अपने दोस्तों से कहता हूँ कि सिर्फ नमाज पढ़ लेना या अपने आप को खुश हो जाना कि मैंने नमाज पढ़ ली, ये मतलब नहीं है। तो इसीलिए अल्लाह ने कहा कि अगर सारे लोग अल्लाह ताला के नाशुकरे बन जाएं तो अल्लाह को कोई नुकसान होने वाला नहीं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस आगे कहते हैं कि वो शख्स मोमिन नहीं, वल्लाही ला युमिन, वो शख्स मोमिन नहीं, वो शख्स मोमिन नहीं जो खुद पेट भर खा ले और उसके बाजू में रहने वाला पड़ोसी भूखा हो। समझ में आई बात आप? अभी ईद का दिन आ रहा है, आप कोशिश करें कि आपके महल्ले में कोई गरीब ना हो, आपके घर में जैसे सारे अच्छे अच्छे डिश पकते हैं उनके घर में भी पकें, या कम से कम भूखे तो ना रहें, भूखे तो ना रहें इस हदीस के ताल्लुक से। तो इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे लोगों ने पूछा कि मेरी गमखारी का ज़्यादा हकदार कौन है, तो कहा कि जिसका चौखट तुम्हारे घर से ज़्यादा करीब है वो ज़्यादा हकदार है। ऐसा क्यों कहा गया? इसलिए कि आप पर कभी भी आफत आई पहले दौड़ कर कौन आएगा? आपका पड़ोसी आएगा जिसका चौखट ज़्यादा करीब, आप उसके साथ खैरख्वाही करें। मुसलमान से गाली गलौज करना फिस्क है और उससे मार काट करना कुफ्र है, मुसलमान को मारना ये कुफ्र है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्ते से तकलीफ देह चीज़ हटाने को सदक़ा करार दिया कि रास्ते में कोई तक, अब क्या बोलेंगे आप, वहाँ गेट से दाखिल होते हैं सारे चप्पल वहीं पड़े रहे, तो ये रास्ते में तकलीफ़ देना है, या आप ऐसी जगह पार्क करते हैं अपनी गाड़ी लोगों को तकलीफ़ होती है, ये रास्ते में तकलीफ़ देना है, तो आदमी इससे बचे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदक़े की तारीफ़ सहाबा इकराम को सदक़े की तरगीब दिलाई और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि सदक़ा करो, सदक़ा करो, इसलिए कि सदक़ा गुनाहों को ऐसे ही बुझा देता है जैसे पानी आग को बुझा देती है। तो कौन सदक़ा करे? अब एक साहब पूछे कौन सदक़ा करना, सदक़ा उल्लुआ करना जो करोड़पति लखपति रहना, हमें सब करने की ज़रूरत नहीं। अगर एक करोड़पति अगर 100 रुपये खर्च करता है तो जितना सवाब अल्लाह उसे देते हैं, ये गरीब 1 रुपया खर्च करता है तो उतना सवाब अल्लाह उसे देंगे।
उतना थवाब अल्लाह ताला इंशाअल्लाह उसे अता करेंगे। तो इसीलिए मैंने बार बार कहा था कि सदक़े फ़ित्र अगर किसी गरीब को देते हैं और उस गरीब के पास तीन सदक़े फ़ित्र जमा हो जाते हैं तो वो गरीब भी क्या करना, वो गरीब भी क्या करना, सदक़े फ़ित्र देना, समझ में आ? इसलिए कि वो भी क्या हो गया, मालदार हो गया। तीन चार सदक़े फ़ित्र उसके पास जमा हो गए तो जैसे हदीस में आया कि वो भी सदक़े फ़ित्र देगा, उसको भी सदक़े फ़ित्र देना है, भले वो कितना गरीब और मिस्कीन क्यों ना हो, अगर दो चार अगर उसके पास जमा हो जाते हैं तो वो भी देगा। तो बहरहाल हम कैसे भी हों, जितने हम खर्च कर सकते हैं अल्लाह ताला की राह में खर्च करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो किसी नंगे मुसलमान को कपड़ा पहना दे, नंगे मुसलमान को कपड़ा पहना दिया, नंगे मुसलमान पूरा नंगा नहीं है, आपको मालूम है कि फटे कपड़े लायक कपड़े नहीं हैं, उसके लिए आपने कपड़ा सिलवा दिया। हदीफ में आता है कि मन अनफख ज़ौजैन, यानी जोड़ा जोड़ा दें आप, मतलब शर्ट दिए हैं तो साथ पैंट भी दें। अगर आप सिर्फ शर्ट सिला दिए, जिसे लोग लुंगियाँ बांटते, शर्ट कौन दिलाना, तुम्हें खाली लुंगी दे डाले तो मैं शर्ट कहाँ से लूँ। अच्छा ज़रा लोग क्या करते हैं, खाली कपड़ा लेकर दे डालते, दर्जी क्या मामूली लेता, उससे तो अच्छा कोई रेडीमेड में मिल जाएगा। तो भाई तुम्हें कपड़ा दिए तो साथ पैसे भी दो, सिलाई की क्या करो, पैसे भी दो। आहा, दुनिया में कैसी कैसी चीज़ें हैं। बोला कि किसी नंगे मुसलमान को कपड़ा पहना दे, अल्लाह उसे जन्नत का सब्ज लिबास पहनाएगा। अल्लाह अकबर। और जो मुसलमान किसी भूखे को खाना खिला दे, अल्लाह उसे जन्नत के फल खिलाएगा। और जो मुसलमान किसी प्यासे मुसलमान को पानी पिला दे, ईद का मौका है, मस्जिद में कभी मौका है, आप वाटर बाटल तकसीम करते हैं, ये सब इसी की चीज़ें, अल्लाह आपको जन्नत का पानी पिलाएगा। आप भले ये पानी पिला दें, अल्लाह आपको इंशाअल्लाह जन्नत का पानी पिलाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, इत्तकुन्नार, जहन्नम की आग से बचो, जहन्नम की आग से बचो, वलो बिशिक की तमरा, खजूर का एक टुकड़ा खर्च करके ही क्यों ना, एक खजूर, खजूर भी नहीं, खजूर का टुकड़ा ही खर्च करके क्यों ना हो, जहन्नम की आग से बचो। अगर वो भी तुम्हारे पास नहीं है तो शुद्ध बोलो, यानी बोल तुम्हारी अच्छी हो, लोगों से जब बोलो तो एकदम बदज़बानी ना करो, अच्छे अल्फाज बोलो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साथ साथ लोगों को सब्र और क़नात की भी ताकीद करते थे। यानी मदीने में जो सहाबा इकराम की जमात थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको अच्छे अखलाक की बातें बताते थे और ये बताते थे कि ज़िंदगी में सिंपल बने, ज़्यादा तकल्लुफ़ ना करें। ये सारी बातें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को सिखाई, जो हमने आपके सामने बयान किया है। तो उसके बाद हमारे साथ एक और चीज़ रह जाती है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना जब आए हैं तो मदीने में यहूद तो थे ही, यहूदियों के साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआहदा किया, मुआहदा एक एग्रीमेंट किया। तो ये हमको बताता है कि अगर ऐसे हालात पैदा हो जाएं तो आप अदर लोगों के साथ भी एग्रीमेंट कर सकते हैं, जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज्यूस के साथ एग्रीमेंट किया। हाँ, कैसा, उनसे कैसा हमें मुसाफा करते हैं, उनसे कैसा मिल को बैठते हैं, नहीं, बसा औकात उनके साथ मिल के बैठना पड़ता है। या अल्लाह के नबी मुआहदा कर रहे हैं तो क्यों मुआहदा किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चाहा कि ये सारी कम्युनिटी पैदा हो, और मदीने में ज़्यादा वो लोग रहते थे, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुशादा दिली के साथ ऐसे कवानीन बनाए कि दुनिया में शायद इसका कोई तसव्वुर ना, आज कोई नहीं बोल सकता। ज्यूस के साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों मुआहदा किया, ज़रूरत थी, ज़रूरत थी। और आदमी आज भी अगर ऐसे हालात पैदा हो जाएं और दीन का तनाज़ुल नहीं है, दीन के अंदर आपको कोई बिगाड़ करने की नौबत नहीं आती है, तो आप यहूदियों के साथ भी या गैरों के साथ भी आप मुआहदा कर सकते हैं। लेकिन याद रहना चाहिए कि दीन में तनाज़ुल नहीं होना चाहिए। दीन में तनाज़ुल का मतलब है कि हम किसी के साथ अगर एग्रीमेंट करते हैं तो वो लोग बोलते हैं, अच्छा भाई बात सब अच्छी है, वो तुम्हें फजर में आज़ान देते ना, नमाज़ पढ़ते ना, वो हम ना ज़रा डिस्टर्ब होता,
हमें एग्रीमेंट कर लेंगे, तुम्हें क्या करो फजर का नमाज नहीं जोहर से शुरू करो, तो हमें एग्रीमेंट करेंगे नहीं भाई, जहां तक है वहां तक। इस्लाम के जो उसूल और कवानीन है उसे हम क्या कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकते हैं, इन चीज़ों को हम नहीं हो सकते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों के साथ मुआहदा किया, इस मुआहदे के क्या दफ़ात थे, क्या क्या पॉइंट्स थे, बात लंबी है, इंशाअल्लाह कल के दर्स में हम लोग इसे सुनते हैं। और मैं सारे भाइयों से बहनों से कहूँगा कि आप अपने लिए भी दुआ करें, और हमारी दुआओं के कुछ और लोग भी मुंतज़िर हैं, मोहताज हैं, वो हमारे अपने लोग हैं जो इस दुनिया से जा चुके हैं, वो आपके मेरे असलाफ हैं, बाप दादा बहन भाई जो भी इस दुनिया से हमारे जा चुके हैं, वो मनो मिट्टी के नीचे खबर में मदफून हैं, आप उनके लिए ज़रूर दुआ करें। अभी हमारे हाथ पैर गर्म हैं, हम जिंदा हैं, हम उनके लिए दुआ कर सकते हैं, हाँ ज़रूर दुआ करें। रब्बना फिर लना वली वालिदैना वली असातिदतिना वली जमीउल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात रब्बना फिर ली वली वालिदै, और बार बार दुआएं बताई गई कि अल्लाह मुझे माफ़ फरमा, मेरे माँ बाप को माफ़ फरमा। तो ज़्यादा से ज़्यादा दुआ करें, अल्लाह ताला से मैं इस बात की तौफीक तलब करता हूँ कि जो बातें हमने सुना अल्लाह ताला उस पर अमल करने की मुझे और आपको तौफीक दे। या अल्लाह ये जो कुछ मुद्दत हमारी बाकी रह गई है इसमें पूरी तरह हमें तुझे खुश करने की करने का मौका अल्लाह ताला मुझे और आपको अता फरमाए, हमसे जो ख़ताएँ लफ्जिशें हो जाती हैं अल्लाह उसको माफ़ फरमाए, आमीन। इन्नल्लाह मलाइकतहु युसल्लून अला नबी या अय्युहल लदीना आमनु सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.